أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. آج سے جو ہم ٹاپک سٹارٹ کرنے والے ہیں اپنے لیکچرز میں, دیٹ از اباؤٹ دا ڈیٹیکٹرز. ڈیٹیکٹر کا مطلب آپ اس کو سکس سینس بھی کہہ سکتے ہیں, کیونکہ ریڈیشنز کو آپ ویسے تو کسی طریقے سے ڈیٹیکٹ کر نہیں سکتے, نہ وہ نظر آتی ہے, نہ اس کو سونگا جا سکتا ہے, نہ اس کا کوئی ٹیسٹ ہے. تو آپ کے پاس جو آپ کی فائیو سینسز ہیں ان کے ذریعے تو آپ ریڈیشن کو ڈیٹیکٹ نہیں کر سکتے. تو اس کو ڈیٹیکٹ کرنے کے لیے پھر ہم نے کچھ انسٹرومنٹس بنائے ہوئے ہیں جو کہ کسی نہ کسی طریقے سے ریڈیشنز کو ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں, اور ان انسٹرومنٹس کو ہم ڈیٹیکٹرز کہتے ہیں. اب جو ڈیٹیکٹرز ہیں اس میں سب سے پہلے جو ہم اسٹڈی کرنے والے ہیں, دیٹ از جی ایم کاؤنٹر, یا جس کو ہم گائیگر مولر کاؤنٹر بھی کہتے ہیں. جی ایم کاؤنٹر کے بارے میں یہ کہ یہ جو مولر تھا, ہی واز دا اسٹوڈنٹ آف گائیگر, اور پی ایچ ڈی اسٹوڈنٹ تھا, اور اس نے اپنے پی ایچ ڈی کی ڈیزرٹیشن میں یا پی ایچ ڈی کے ورک میں یہ جی ایم کاؤنٹر بنایا تھا ٹو ڈیٹیکٹ دا ریڈیشنز. تو جی ایم کاؤنٹر آپ کے پاس ایک ریڈیشن ڈیٹیکٹر ہے. اس کا جو پرنسپل ہے وہ بہت اولڈ ہے, مطلب 1908 میں ایک مطلب یہ پرنسپل ہمیں پتہ چل گیا تھا کہ آئنائزیشن ریڈیشن جب میٹر میں سے گزرتی ہے تو آئنائزیشن کاز کر دیتی ہے, اور فائنلی اس آئنائزیشن کے ذریعے ہم پتہ چلا لیتے ہیں کہ یہاں کوئی ریڈیشن موجود ہے. اور فردر لیکن اس کی جو امپلیمنٹیشن تھی یا پریکٹیکبلٹی تھی, یا پھر جو کاؤنٹر کو بنایا گیا, وہ 1928 میں بنایا گیا. تو جی ایم کاؤنٹر ایک ویل نون ریڈیشن ڈیٹیکٹر ہے, وچ از یوزڈ فار دا میئرنگ آف آئنائزیشن ریڈیشن. اور یہ ریڈیشنز جیسے الفا پارٹیکلس کو, بیٹا پارٹیکلس کو, اور گیما ریز کو, جو کہ آئن کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے, اور یہ سب جو ریڈیشنز ہیں یہ آئنائزیشن پروڈیوس کر دیتی ہیں جی ایم ٹیوب میں. تو عام طور پر یہ ایک ہینڈ ہیلڈ ریڈیشن سروے انسٹرومنٹ ہے. آپ اس کو سروے انسٹرومنٹ بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ یہ پورٹیبل ہے. تو اس کو آپ ورلڈ کا بیسٹ نون ریڈیشن ڈیٹیکٹر بھی کہہ سکتے ہیں. اور اٹ از یوزڈ ان ریڈیشن ڈوزیمیٹرز, ریڈیولوجیکل پروٹیکشن, ایکسپیریمنٹل فزکس اور نیوکلیئر انڈسٹری میں یہ وائڈلی یوز ہو رہا ہے. ہوتا اس میں کیا ہے کہ یہ آپ کے پاس ایک ٹیوب ہوتی ہے جس کو جی ایم ٹیوب کہتے ہیں. اس کی ایک اینڈ جو ہے وہاں پر ونڈو, مائکا اینڈ ونڈو ہوتی ہے, اور اس ٹیوب کو آپ نے اٹیچ کیا ہوتا ہے کسی اسکیلر ٹائمر کے ساتھ. اس ٹیوب کے سامنے آپ کے پاس سیمپل ٹرے ہوتی ہے, اور اس سیمپل ٹرے میں آپ اپنا ریڈیشن سورس رکھتے ہیں. ریڈیشن جب ایمٹ ہوتی ہیں اس سورس میں سے اور ٹیوب میں آتی ہیں, اور اس ٹیوب کے اندر کچھ اس قسم کی سیٹنگ ہوتی ہے کہ وہ آئنائزیشن کاز کر دیتی ہیں اور الیکٹرانس جنریٹ ہوتے ہیں. یہ جو الیکٹرانس ہیں یہ کرنٹ پلس جنریٹ کرتے ہیں جو کہ اسکیلر ٹائمر میں ڈیٹیکٹ ہوتے ہیں. ایمپلیفائڈ ہوتی ہے سگنل اور ڈیٹیکٹ ہوتا ہے, اور اسکیلر ٹائمر میں پھر وہ جو ہے اس کو ڈیجیٹلی یہ میئر کرنا شروع کر دیتے ہیں. مطلب آپ کو اسکیلر ٹائمر پہ 1 2 3 4 اس طرح نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, جس کا مطلب ہے ایک پارٹیکل, دو پارٹیکل, کتنے پارٹیکلس جو ہیں وہ ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں. پرنسپل کیا ہے کہ جو گیس مالیکیولس ہیں دے گیٹ آئونائزڈ جب ایک انرجیٹک چارج پارٹیکل جو ہے وہ پروپیگیٹ کرتا ہے گیس میں سے, اور اس کے نتیجے میں آئنائزیشن کے نتیجے میں الیکٹرانس پروڈیوس ہوتے ہیں. یہ الیکٹرانس جو ہیں فردر آئنائزیشن گیس میں پیدا کر دیتے ہیں, اور لارج نمبر آف الیکٹرانس پیدا ہوتے ہیں. یہ لارج نمبر آف الیکٹرانس جو ہیں ایک پلس جنریٹ کر دیتے ہیں کرنٹ کی, اور وہ کرنٹ جو ہے وہ ڈیٹیکٹ ہو جاتا ہے اسکیلر ٹائمر پر, اور فائنلی میں پتہ چل جاتا ہے کہ ایک چارج پارٹیکل جو ہے وہ ڈیٹیکٹ ہو گیا ہے. کیونکہ دیٹ چارج پارٹیکل یا دیٹ آئنائزیشن ریڈیٹڈ ریڈیشن پارٹیکل جو ہے وہ کاز ہوتا ہے اس کرنٹ کا. کنسٹرکشن کی طرف آ جاتے ہیں. تو جی ایم ٹیوب جو ہے یہ ایک ہولو سلینڈریکل ٹیوب ہے, وچ از میڈ اپ آف کاپر آف لینتھ 15 to 50 cm لینتھ کی یہ ایک ٹیوب ہوتی ہے, اور اس کے اندر ہم نے انرٹ گیسز جیسے کہ ہیلیم, نیون, آرگن, ان میں سے کوئی بھی گیس جو ہے وہ ہم نے اس میں فل کی ہوتی ہے ایٹ ویری لو پریشر آف 10 cm آف مرکری ود 10% ویپرز آف ایتھائل الکوہل. ایتھائل الکوہل کے ویپرز اس لیے بھرے جاتے ہیں کیونکہ وہ ولیٹائل ہیں, اس کے علاوہ ان کی ریئیکٹیویٹی جو ہے وہ زیادہ ہے, اور وہ کوینچنگ بھی کاز کر سکتے ہیں. دین آپ کے پاس جی ایم ٹیوب جو ہے یہ انکلوزڈ ہے ان اے پارشلی ایویکویٹڈ گلاس ٹیوب میں, اور ایک ٹنگسٹن وائر جو کہ 0.5 mm ڈائی میٹر کی ہے, اٹ از فکسڈ الانگ دا ایکسس آف جی ایم ٹیوب, مطلب سینٹر میں اس کو ہم نے فکس کیا ہوتا ہے, اور یہ جو سینٹر ہے یہ اینوڈ کی طرح ایکٹ کرتا ہے.
टंगस्टन वायर इज कनेक्टेड टू द पॉजिटिव टर्मिनल, उसको हमने पॉजिटिव टर्मिनल के साथ ऐसे अटैच किया हुआ है, यानी जहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स आएंगे और हम उनको करंट की फॉर्म में डिटेक्ट कर लेंगे। जो मेटेलिक जीएम ट्यूब है इट इज कनेक्टेड विद द नेगेटिव टर्मिनल, बाहर वाला इसका पोर्शन है, इसको हम नेगेटिव टर्मिनल के साथ ऐसे हमने अटैच किया हुआ है। एंड इट इज एक्ट एज कैथोड, अ थिन विंडो मेड ऑफ माइका इज प्रोवाइडेड ऑन वन साइड ऑफ द ट्यूब। इस साइड पर जो है वो थिन माइका विंडो जो है वो हमने अटैच किया होता है फॉर द एंट्रेंस ऑफ द पार्टिकल्स टू बी डिटेक्टेड। अगर आपके पास अल्फा पार्टिकल्स हैं फिर तो इस थिन माइका विंडो की जरूरत नहीं होती है, और क्योंकि अल्फा पार्टिकल्स रुक जाते हैं बहुत ही ज़्यादा थिन शीट ऑफ पेपर से भी। तो आगे ये देखें सारा काउंटिंग सर्किट जो है वो अटैच है। अब वर्किंग की तरफ आ जाते हैं कि किस तरीके से ये काम करता है। जो एनर्जेटिक चार्ज पार्टिकल जब इस थिन माइका विंडो में से एंटर होता है तो इसके अंदर जो गैस है उसके साथ वो इंटरेक्ट करता है, उसके नतीजे में इलेक्ट्रॉन्स और आपके पास ये रेड को आप इलेक्ट्रॉन समझ लें और ब्लू को आप समझ लें यहाँ पर पॉजिटिव आइंस। तो आपके पास आयनाइजेशन के नतीजे में पॉजिटिव आइंस और इलेक्ट्रॉन्स जनरेट हो जाते हैं। इलेक्ट्रॉन्स जो है वो सेंट्रल विंडो की तरफ जाना, सेंट्रल रॉड की तरफ जाना स्टार्ट कर देते हैं और उनके रास्ते में जितने भी गैस के मॉलिक्यूल्स आते हैं उनको फर्दर आयनाइज करते रहते हैं और एक्सेलरेट होते रहते हैं। अब क्या होता है कि बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स पैदा हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स पैदा हो जाते हैं तो इस कंडीशन को हम कहते हैं एवलांच कंडीशन। बहुत शॉर्ट इंटरवल में बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स का जनरेट हो जाना एवलांच कंडीशन कहलाता है। और इस एवलांच कंडीशन में क्या होता है कि ये जो आपको नज़र आ रही है ना रॉड, इसके अराउंड बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स गैदर हो जाते हैं और वो इलेक्ट्रॉन्स ऑब्वियसली इस रॉड के थ्रू जाना चाहते हैं और करंट पल्स बनाना चाहते हैं। फाइनली क्या होता है कि इतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पैदा हो जाते हैं कि मज़ीद इलेक्ट्रॉन्स इसके इर्द गिर्द जमा होने की वजह से स्पेस चार्ज इफेक्ट पैदा हो जाता है। स्पेस चार्ज इफेक्ट क्या होता है, जब इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे को रिपेल करना शुरू कर देंगे इस एनोड के अराउंड। अब जो पॉजिटिव आइंस हैं वो क्योंकि हैवियर हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता स्लोली जा रहे हैं इस बाहर वाली जो इसकी कैथोड है उसकी तरफ, और जब वो उसकी तरफ जा रहे होते हैं तो फिर क्या होता है कि वो फर्दर क्लियंस भी करते जा रहे हैं जिसके नतीजे में मज़ीद इलेक्ट्रॉन पैदा होते जा रहे हैं। तो ये हैवियर चार्ज आइंस जब जा रहे होते हैं इसकी तरफ, जब वो फुली यहाँ तक पहुँचेंगे तो उसके बाद ही ये फर्दर किसी पार्टिकल को डिटेक्ट कर पाएगा, तो उसमें थोड़ा टाइम लग जाता है उसको। और वो टाइम जिसमें एक जो पॉजिटिव आयन है वो कैथोड तक पहुंचता है उस टाइम तक जो जीएम ट्यूब है वो इनएक्टिव रहती है, नेक्स्ट पार्टिकल को डिटेक्ट नहीं कर पाती है। इस टाइम इंटरवल को जिसमें कम्प्लीटली इनसेंसिटिव रहता है जीएम काउंटर टू द इनकमिंग पार्टिकल, उसको हम डेड टाइम कहते हैं। और हम ये कह सकते हैं कि अगर एन पार्टिकल्स जो हैं कैपिटल एन पार्टिकल्स एंटर हुए हैं ट्यूब में पर सेकेंड और काउंटर स्मॉल एन पार्टिकल शो कर रहा है पर सेकेंड, तो डेड टाइम जो है उसको हम कैसे लिख सकते हैं, दिस विल बी इक्वल टू 1/n-1/n। क्योंकि अब इस टाइम में हो क्या रहा है कि आपके पास वो आहिस्ता आहिस्ता जा रहा है और उस आहिस्ता आहिस्ता टाइम में आपके पास जो ट्यूब है उसमें बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स बन रहे हैं और वो इलेक्ट्रॉन्स को हम डिटेक्ट कर रहे हैं। लेकिन उसके बाद क्या हो रहा है कि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स के यहाँ जमा होने की वजह से स्पेस चार्ज इफेक्ट पैदा हो जाता है। जब स्पेस चार्ज इफेक्ट होता है तो मजीद कोई इलेक्ट्रॉन यहाँ पर नहीं आ सकता और मजीद करंट भी जनरेट होना बंद हो जाता है, तो ये वो टाइम होता है जिसको आप डेड टाइम कहते हैं। फिर जैसे ही वो इस तरह के प्रोसेस में, जबकि एवलांच कंडीशन आ गई है, इलेक्ट्रॉन बहुत सारे पैदा हो रहे हैं उनकी वजह से स्पेस चार्ज इफेक्ट आ रहा है, तो इस कंडीशन में हमें क्वेंचिंग करनी पड़ती है। क्वेंचिंग का मतलब होता है आग बुझाना या प्यास बुझाना। तो क्वेंचिंग फिर किस तरीके से करते हैं, दो तरीके होते हैं क्वेंचिंग के, एक आपके पास एक्सटर्नल क्वेंचिंग है, एक आपके पास इंटरनल क्वेंचिंग है। एक्सटर्नल क्वेंचिंग का तरीका क्या है कि आप एक लोड रेजिस्टेंस अटैच कर दें, रेजिस्टेंस आपके पास वेरिएबल होगी, रेजिस्टेंस की वैल्यू को चेंज करें कम या ज़्यादा करें और उसके नतीजे में आपके पास क्वेंचिंग हो जाएगी। यानी अब आपने अगर रेजिस्टेंस को कम कर दिया है तो इसका मतलब है कि करंट वोल्टेज ड्रॉप जो है वो अक्रॉस कम हो गया है, और अगर आप उसको ज़्यादा कर देते हैं तो वोल्टेज ड्रॉप ज़्यादा हो जाता है जिसके नतीजे में आपके पास ऑटोमेटिकली जो सेंट्रल रॉड है उस पर जो
पोटेंशियल की वैल्यू है वो चेंज हो जाएगी और उसके नतीजे में फिर क्वेंचिंग हो जाएगी। सेकेंडली जो क्वेंचिंग है वो इंटरनल क्वेंचिंग है, उस क्वेंचिंग में हम क्या करते हैं, हम गैस को यूज कर लेते हैं और उसमें फिर आपके पास सेल्फ क्वेंचिंग आती है। तो जो स्लो मूविंग पॉजिटिव आइंस हैं दे रीच द सरफेस ऑफ द कैथोड ट्यूब एंड गेट डिस्चार्ज देयर व्हेन डेड टाइम ऑफ द ट्यूब इज कंप्लीटेड। एज अ रिजल्ट करंट पल्स दोबारा जनरेट होती है और जिसका मतलब है कि एक नया पार्टिकल जो है ना वो जीएम ट्यूब में एंटर हो गया। लेकिन ये रियलिटी नहीं होती, बाज़ औक़ात ये होता है कि सिंगल पार्टिकल जो है ना वो दो दफ़ा जो काउंट हो जाता है, एक दफ़ा शुरू में और एक दफ़ा डेड टाइम के एंड पर। तो इसलिए फिर हमें ज़रूरी है कि हम जो पॉजिटिव आयन की शेयर एनोड के अराउंड बनती है ना तो उसको एलिमिनेट होना चाहिए, तो उसके बिफोर इट रीचेस द कैथोड ट्यूब। तो इस प्रोसेस ऑफ एलिमिनेटिंग अनडिजायर्ड पॉजिटिव आयन शेयर अराउंड द सेंट्रल एनोड विद इन द जीएम ट्यूब इज कॉल्ड क्वेंचिंग। और इसके लिए जो सेल्फ क्वेंचिंग मेथड या इंटरनल क्वेंचिंग है उसमें हम क्या करते हैं, हम कुछ हेलोजन गैस को यानी ब्रोमीन वगैरह को इनर्ट गैस के साथ मिक्स कर देते हैं और जीएम ट्यूब में। और इसके अलावा जो हमने इथाइल अल्कोहल यूज़ की हुई है वो भी क्वेंचिंग के तौर पर एक्ट करती है। तो एक्सेलरेटेड इनर्ट गैस पॉजिटिव आयंस क्या करते हैं, वो कोलाइड करते हैं हेलोजन गैस मॉलिक्यूल्स के साथ, उनको आयनाइज कर देते हैं। अब जो इलेक्ट्रॉन क्रिएट होते हैं इस आयनाइजेशन की वजह से वो न्यूट्रलाइज कर देते हैं ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इनर्ट गैस पॉजिटिव आयंस को और पॉजिटिव हेलोजन गैस आयंस गेट वेरी रैपिडली ड्रिफ्टेड टुवर्ड्स द सरफेस ऑफ द कैथोड ट्यूब वेयर दे गेट न्यूट्रलाइज्ड। वो फौरी तौर पर सरफेस ऑफ कैथोड पर जाते हैं और वहाँ पर न्यूट्रलाइज्ड हो जाते हैं। इन दिस वे वो जो सेंटर में बहुत ज़्यादा आपके पास एक झुमघटा बन जाता है स्पेस चार्ज इफेक्ट का, वो ख़त्म हो जाता है और दोबारा से रिकवरी टाइम में आपके पास ट्यूब आ जाती है। अब जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो कि किस तरह हमें पता लगेगा कि जो हमारी ट्यूब है वो वर्किंग पोजीशन में है, तो उसके लिए फिर हम प्लेटो कर्व ड्रॉ करते हैं। यानी हम देखते हैं कि वोल्टेज को हम इंक्रीज करते रहते हैं और एक साइड पर हम रेट को काउंट करते रहते हैं। अगर आपके पास वोल्टेज के बढ़ने के साथ साथ रेट बढ़ता जाता है तो ये आपके पास प्रोपोर्शनल रीजन होता है ये वाला। उसके बाद एक रीजन आता है जहाँ पर आप वोल्टेज को इंक्रीज करते रहते हैं लेकिन उसके बाद फर्दर काउंट रेट इंक्रीज नहीं होता, बल्कि आपके पास एक प्लेटो टाइप रीजन आ जाता है कि काउंट रेट में कम इजाफा होता है। और फिर एक रीजन आता है जहाँ से एक सेकंड नहीं बनता है और उसके बाद फिर दोबारा से आपके पास जो है एकदम शूट करता है रेट। तो ये वाला जो रीजन है इसको आप आयनाइजेशन रीजन कहते हैं और ये वाला जो रीजन आपके पास आएगा जो V1 से लेके V2 के दरमियान में है इसको प्लेटो रीजन कहेंगे। और ये वो रीजन है जिसमें आपके पास जिसको आप GM रीजन भी कह सकते हैं, क्योंकि इस रीजन में आपके पास जो वोल्टेज है इट इज़ इन द थ्रेशोल्ड रीजन या इट इज़ लेस देन थ्रेशोल्ड रीजन। हम इन दोनों वोल्टेजेस को लेंगे, इनको 2 से डिवाइड करेंगे और फिर हमारे पास जो वोल्टेज आएगा और दिस विल बी द ऑपरेटिंग वोल्टेज। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप लोगों ने इलेक्ट्रॉनिक्स में ट्रांजिस्टर का पढ़ा था लीनियर रीजन। तो इसी तरीके से लीनियर रीजन कौन सा होता है जिसमें ट्रांजिस्टर बेस्ट ऑपरेट कर सकता है, मतलब तो उसमें अगर आप बाहर से कोई सिग्नल भेजें तो फिर क्या होता है उसमें किसी किस्म की कोई ट्रिमिंग नहीं होती है, कोई लिमिटेड वो सिग्नल जो है कहीं से भी खराब नहीं होता है, मतलब ना वो किसी सैचुरेशन रीजन में जाता है ना वो कट ऑफ रीजन में जाता है। तो यहाँ पर भी ये जो रीजन है ये वाला स्पेशली V1 से V2 ये एक्टिव रीजन है जीएम ट्यूब का। इसमें आपको जो भी रिजल्ट मिलेगा वो बिल्कुल सही वाला मिलेगा, यानी आपको एक ऐसा वोल्टेज फाइंड आउट करना है जिस पे आपने अपनी ट्यूब को रन करना है। तो आप फिर फर्दर जितना भी काउंट रेट लेंगे ना वो उस खास वोल्टेज पे लेंगे और ये यूजुअली 450 के करीब होता है। तो अब ये आपके पास जो पोटेंशियल है जिसपे कि पल्स बिगिंस टू अपीयर इज कॉल्ड थ्रेशोल्ड वोल्टेज ऑफ द जीएम काउंटर। और अगर ये वोल्टेज जो है इट इज लेस देन द थ्रेशोल्ड वोल्टेज तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन रीचिंग द एनोड इज सो स्मॉल कि फॉर द इलेक्ट्रिक पल्स टू बी डिटेक्टेड, यानी उस पर इलेक्ट्रिक पल्स डिटेक्ट नहीं हो सकती। तो ये पोर्शन जो है जो प्लेटो कर्व में आ जाता है V1 से V2 इट इज विद इन विच द CR रिमेन्स ऑलमोस्ट अनचेंज, तो इसको GM रीजन कहते हैं। V1 जो है लोअर थ्रेशोल्ड वोल्टेज है, V2 अपर थ्रेशोल्ड वोल्टेज है और V0 जो है ऑपरेटिंग वोल्टेज है और VS जो है यहाँ पर वो स्टार्टिंग वोल्टेज है। ये जो रीजन है ये आपने याद रखना है, दिस इज प्रोपोर्शनल रीजन। उसके बाद इस नी के बाद जो रीजन है वो आयनाइजेशन रीजन है। आयनाइजिंग रीजन में क्या होता है कि एकदम इस वोल्टेज से ऊपर आप वोल्टेज कम भी बढ़ाएंगे तो आपको काउंट रेट बहुत ज्यादा मिलेगा, यानी इसमें आयनाइजेशन आ गई। और इसमें फिर ये है कि ये जो करंट है ये पार्टिकल की वजह से नहीं है, पार्टिकल जो आगे फर्दर आयनाइजेशन कॉज कर रहा है ये उसकी वजह से हो सकता है। तो आपने इस ट्यूब को एक खास वोल्टेज पे चलाना होता है, ना तो बहुत कम वोल्टेज पे ही आपको सही रीडिंग देगा और ना ही बहुत
हाई वोल्टेज पे आपको बहुत ज्यादा अच्छी रीडिंग देगा। तो रिलेटिव प्लेटो स्लोप हम भी निकालते हैं, दैट इज आर टू माइनस आर वन डिवाइडेड बाई आर बाई वी टू माइनस वी वन, यानी हम आर टू माइनस आर वन लेंगे, वी टू माइनस वी वन लेंगे और फिर हमें ये स्लोप मिल जाएगी। तो लेकिन उन्होंने ये किया कि आर टू माइनस आर वन डिवाइडेड बाई आर किया, आर जो है वो आपके पास एवरेज काउंट रेट है, तो यहाँ से हमें लेंथ ऑफ प्लेटो मिल जाएगी। अब एडवांटेजेस क्या है इस जी एम ट्यूब के, क्योंकि इसका हाई काउंटिंग रेट है तो पार्टिकल्स जो विंडो में एंटर होते हैं एट वेरी हाई स्पीड कैन बी डिटेक्टेड। इसके अलावा लिटिल एम्पलीफिकेशन इज रिक्वायर्ड बिकॉज लार्ज इम्पल्स इज क्रिएटेड ड्यू टू द हैवी एक्युमुलेशन ऑफ चार्जेस एट द इलेक्ट्रोड्स। तीसरा ये है कि ये पोर्टेबल है, मिनरल प्रोस्पेक्टिंग पर्पस के लिए बहुत यूजफुल है और कॉस्मिक रे स्टडी के लिए भी यूजफुल है, क्योंकि हम इसमें बैकग्राउंड रेडिएशन भी ले लेते हैं। जब बैकग्राउंड रेडिएशन लेंगे तो ऑब्वियसली हम कॉस्मिक रेज को स्टडी कर सकते हैं। लिमिटेशंस में आ जाता है कि अनचार्ज पार्टिकल्स को हम डिटेक्ट नहीं कर सकते। इसके अलावा परमानेंट रिकॉर्ड नहीं रखा जा सकता, क्योंकि आप एक दफ़ा लेंगे वैल्यू दैट कैन नॉट बी स्टोर्ड एनीवे। तीसरा ये है कि बिकॉज इट इज़ बल्की तो इसको हम बेलून्स वगैरह के साथ नहीं भेज सकते ताकि कॉस्मिक रे को स्टडी किया जा सके बिल्कुल ऊपर एटमोसफेयर में जाके।